Please like, subscribe and press bell icon for new videos. हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हो टॉप 5। मैं अमिता आज इस वीडियो पर रिव्यू करूंगी क्वांटम मिनी कीबोर्ड को लेकर। तो फ्रेंड्स, ये है क्वांटम QHM7307 मिनी कीबोर्ड। ये जो कीबोर्ड है ये बहुत ही कॉम्पैक्ट है, स्मार्ट है और इसका डिज़ाइन जो है ये बहुत ही स्लीक है। ये बहुत ही स्पेस सेविंग है, इसके लिए आपको बहुत ही कम स्पेस लगता है। तो फ्रेंड्स चलिए इसको मैं अनबॉक्सिंग करके दिखाती हूँ ये दिखने में कैसा है। ये देखो, इसके ऊपर क्वांटम का लोगो भी लिखा हुआ है। अब मैं इसको खोल के दिखाती हूँ कि ये दिखने में कैसा है। इसको मैंने अमेज़ॉन से परचेज किया है। इसका एक्चुअल MRP है 450 रुपीज़ और अमेज़ॉन से मुझे ये 349 रुपीज़ में मिला। तो फ्रेंड्स, ये आ गया आपका क्वांटम QHM7307 मिनी कीबोर्ड। ये देखो, ये दिखने में बहुत ही स्लीक है। इसका डिज़ाइन ये बहुत कॉम्पैक्ट भी है और ये स्पेस सेविंग भी है। इसमें आपको 78 सॉफ्ट कीज मिल रहा है। ये नॉइज़लेस टेक्नोलॉजी से बनाया हुआ है। काम करते वक्त इसमें आपको कम नॉइज़ जनरेट होगा। ये देखो, इसमें आपको बहुत बढ़िया स्पेस बार भी मिल रहा है। इसमें आपको USB कनेक्टर भी मिल रहा है, जिसकी वजह से आप बहुत इजीली अपने कंप्यूटर या तो लैपटॉप के साथ इसको कनेक्ट कर सकते हो। ये विंडोज़, मैक, लिनक्स OS, एंड्रॉयड TV से कंपेटेबल भी है और ये थोड़ा बहुत स्प्लैश प्रूफ भी है। एक्सीडेंटली अगर इसके ऊपर कोई भी लिक्विड गिर भी जाए तब भी ये कीबोर्ड डैमेज नहीं होगा। ये कीबोर्ड में आपको अलग से नंबर कीज नहीं मिल रहा है, क्योंकि इसका जो साइज़ है बहुत ही कम्पैक्ट है और ये बहुत स्पेस सेविंग भी है। ये ड्यूरेबल भी है, इसमें आपको लॉन्ग लाइफ भी मिल रहा है। तो फ्रेंड्स, आप चाहो तो इसको परचेस कर सकते हो। ये बहुत कॉम्पैक्ट है, स्पेस सेविंग है और ये बहुत अफोर्डेबल भी है। तो फ्रेंड्स, मैंने इसका परचेस लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दिया। आप चाहो तो उसी लिंक पर जाके इसको परचेस कर सकते हो या तो इसका ऑफर प्राइस को जान सकते हो। तो फ्रेंड्स, आज के लिए भी इतना ही। आप देखते रहिए टॉप 5। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो पर।